गुंडा जय का इनवाइट आ रहा है। अरे अरे रियो भाई सुनो ना, एक लड़की पटांगा यार काफी मुश्किल से यार, उसको ग्रुप में बुलाओ यार, बस मेरी तारीफ कर देना थोड़ी सी। अच्छा ऐड कर। अरे क्यूटी भाई आई लव यू यार। साले गुंडे। भाभी जी जय भाई काफी अच्छे प्लेयर है, भाई का दिल बहुत बड़ा है। ओ सच में? अरे यार गुंडा तू भी ना। अरे जय भाई कल तुमने मुझे कस्टम जिताया था और मैं थैंक यू बोलना भूल गया अरे था। यार रियो भाई ये तो मेरा फर्ज है दोस्तों के लिए। ये सच में बहुत प्रो है क्या? अरे ये भी पूछने वाली बात है क्या? भाई मेरा 1v6 तो इजीली निकालता है। अरे अभी बोलो, अभी करके दिखाएगा रियोट भाई, आप कस्टम बनाओ। अरे गुंडा। ओह माय गॉड जय, आप करो ना 1v6, मुझे देखने अरे हैं। हाँ क्यों नहीं, मैं बना रहा हूँ।